हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं बहुत दिन बाद आया हूँ ऑनलाइन। और आज जो है ये जो ब्लॉग है ये मोटो ब्लॉग है, मतलब ये गाड़ियों से संबंधित है। तो आज मैं इस मेरी हार्ले डेविडसन में मैंने काफ़ी समय से चलाई नहीं थी, तो इसकी बैटरी डाउन हो गई। ऐसी गाड़ी में अक्सर ये होता है कि आप इनको रेगुलर चलाइए या फिर आप इनको नहीं चलाएँगे तो इनकी बैटरी जो है ऑटोमेटिक डाउन हो जाती है। तो बैटरी डाउन हो जाती है तो उसको या तो चार्ज करवाइए, अगर ख़राब हो गई है तो नहीं लगवाइए। ख़राब ऐसे नहीं होती है, चार्ज कराने पे चल जाती है। अगर आपकी काफ़ी पुरानी गाड़ी है तो हो सकता है ख़राब भी हो जाए। तो मैं इसकी बैटरी जो है खोलने जा रहा हूँ। लोग कहते हैं बहुत कठिन होता है इसकी बैटरी खोलना, तो वही मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे कि खुलती है बैटरी, और कठिन है कि सरल है कैसा है। सारा एक्सपीरियंस मैं आपको शेयर करता हूँ। फोर mm। जब दोनों खुल जाएंगे तो इस फ्लैप को बाहर निकालना है। ये फ्लैप आपका बाहर आ गया। अब ये है बैटरी। तो इधर से सब खोल लिया है, इधर का सारा खुल गया है, इस साइड का, राइट साइड का। अब इसको लेफ़्ट साइड से खोलना होगा। ये देखिए, इसको जब स्टार्ट कर रहे हैं तो क्लिक की साउंड आ रही है। ये क्लिक की साउंड आ रही है, बट गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। इसकी जो मेन वजह होती है ये होने की, मेनली बैटरी होती है। काफ़ी समय तक गाड़ी नहीं चलाएंगे तो वो डिस्चार्ज हो जाती है, तो उसको चार्ज करवाना पड़ता है, या फिर आप रेगुलर गाड़ी चलाइए तो ये दिक्कत नहीं आएगी।
इस साइड में ये आपको ये वाला पैनल खोलना होगा। एक ये है, 2, 3 और एक यहाँ पे 4, टोटल 4 स्क्रूज हैं यहाँ पे। आप यहाँ पे प्लास की मदद भी ले सकते हैं। तो इसके चारों पेज खुल गए हैं और अभी बाहर आ जाएगा। इस तरीके के पेज लगे थे, 5 mm Allen की से खुले हैं ये। उसके बाद आपको ये जो दिख रहा है आपको बोल्ट, ये वाला बीच में जो है इसको खोलना है। ये नॉर्मली प्लास से खुल जाएगा। तो बैटरी का एक ये जो निगेटिव वाला टर्मिनल होता है ये आपका खाली हो गया है। अब बैटरी को आप मूव कर सकते हैं, उधर खींच सकते हैं ताकि बैटरी उस तरफ निकल आए राइट साइड पे। इसके साथ एक ये ब्लैक वायर और लगा हुआ है, ये कोशिश करिएगा कि यहाँ पे फिक्स है, मतलब खो ना जाइए। इसको या तो यहीं पे फंसा रहने दीजिएगा या किसी चीज़ से बांध दीजिएगा, डोरे वोरे से, धागे से या किसी चीज़ से। तो अब जो है इसको लेफ़्ट साइड पे हम लोग आ गए हैं। अब इसमें लेफ़्ट साइड पे जो है बैटरी को पुल करेंगे बाहर की तरफ। ये है इसका दूसरा टर्मिनल, रेड वाला। हल्का सा इसको बाहर करके ये वाला भी वायर खोल लेंगे ताकि कोई शॉर्ट वॉर्ट होने का चांस ना रहे। बेटर है अगर आपकी ऐसी बाइक है, कोई सुपर बाइक या हार्ले डेविडसन टाइप की, तो इनको यूज़ करते रहें बाइक को, वरना इनकी बैटरी बहुत जल्दी डिस्चार्ज होती है। इनका यूज़ करना बहुत जरूरी। मैंने कई महीनों से नहीं चलाई थी, वो बैटरी डिस्चार्ज हो गई। आपको ये भी निकालना होगा इसका, बैटरी को बाहर निकालने के लिए। अब जो है बैटरी को थोड़ा ट्रिकी है निकालना, लेकिन निकल जाएगी। थोड़ा सा ऊपर उठा के इस तरह से ये निकालती है बाहर। और जो टर्मिनल वहाँ पे खोला था राइट साइड पे, उसका वायर जो है खींच लीजिए। ये खींच के आ गया बाहर। बाकी मैं आपको इसका साइज़ भी बता देता हूँ। जैसे जिन लोगों को नई बैटरी खरीदनी होगी उनके लिए इजी हो जाएगा। मुझे तो रिचार्ज करानी है, लेकिन जिन लोगों को नहीं खरीदनी होगी उनको साइज़ का आइडिया लग जाएगा, क्योंकि साइज़ परफेक्ट होना ज़रूरी है ताकि वो हार्ले डेविडसन के जो इसका वो है, इसके लिए जो जगह बनी है डिग्गी के नीचे, उसमें फिट हो जाए वो। तो अंदाज़ा लगा लीजिए यहाँ तक आ रहा है ये 14 सेंटीमीटर। 14 सेंटीमीटर जो है इसकी चौड़ाई है और 14 सेंटीमीटर ऊंचाई है, और जो इसकी मोटाई है वो 8 सेंटीमीटर है लगभग। तो आपको इसी साइज़ की बैटरी खरीदनी होगी दूसरी। और दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी होगी कि 12 वोल्ट की हो, 12 AH कम से कम हो। ये ज़्यादा होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कम से कम 12 AH होना चाहिए। 12 वोल्ट तो ज़रूर होना चाहिए और 12 AH मिनिमम होना चाहिए, और 225 CCA होना भी चाहिए। नहीं तो गाड़ी आपकी स्टार्ट होने में कभी कभी प्रॉब्लम कर सकती है, विंटर में या फिर ठंडे सीज़न में। अब ये वायर भी आप चाहें तो खोल के अपने पास सुरक्षित रख लीजिए, ताकि बैटरी जब चार्ज करा के लाएंगे उसके बाद इस पर लगा दें। ये दोनों बोल्ट जो है बैटरी में ही लगा दे रहे हैं ताकि सुरक्षित रहे। तो गाइस पूरा बैटरी निकाल के आपको दिखा दिया है। अब पैक भी कर दिए गाड़ी, और मैं पसीने पसीने हो गया हूँ। ऐसे काम करने में पसीना ज़्यादा आता है।
तो आप लोग बताइएगा कि इससे आपको, इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिलती है तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी मैं ह्यूमैनिटी वीडियोस मेनली बनाता हूँ, उसके लिए भी मैं कम बैक करूँगा कुछ दिन में। प्रोजेक्ट्स मेरे पास तैयार है, बस मुझे थोड़ा सा टाइम मिल जाए ताकि मैं उसको एग्जीक्यूट करके आपको वीडियो दे सकूँ, इसकी आपके सामने वीडियो ला सकूँ। थैंक यू।